सर्दी, खांसी और जुकाम से है परेशान तो अपनाइए घरेलू नुस्खे। खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्याएं हैं। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी या ठंड के कारण हो सकती है। इन समस्याओं से निजात पाने के लिए आप अपने किचन में मौजूद घरेलू नुस्खों से मदद ले सकते हैं। खांसी या जुकाम होने पर आप लौंग का सेवन कर सकते हैं। लौंग को पीसकर इसे शहद के साथ मिलाकर दिन में 2-3 बार लें। इससे आपको खांसी में काफी राहत मिलेगी।